नमस्कार दोस्तों, नाम गोविंद कुमार है। बस कफ सिरप के ऊपर थोड़ा बात करेंगे। आप देख सकते हैं कि एक सिरप है मेरे पास, ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी ने बनाया है एस मोकोलाइट करके। ठीक है, ये दवा सिर्फ कफ के लिए काम आता है और ये डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना आपको मिलेगा ही नहीं। अभी बहुत लोगों ने मुझे बोला था, मुझे मेल किया था कि आपको ये दवा भी बनाना चाहिए, तो मैं इसका आपको कंटेंट नहीं बता रहा हूँ। कंटेंट आप जानने को मतलब नहीं है। ये 38 रुपीज़ का दवा है, 38.50। तो आप एक कफ के लिए यूज़ कर सकते, लेकिन मेरा कोई भी दवा लेने से पहले, अगर मैं आपको जो भी दवा बताता हूँ उसे लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर प्रिस्क्राइब कर लीजिए। ठीक है, दवा एक्चुअली बहुत अच्छा है। मैंने अब तक आयुर्वेदिक बताया था, ये आयुर्वेदिक नहीं है, ये एक डॉक्टर द्वारा रिकमेंड करने वाला दवाई है। आप प्लीज़ डॉक्टर से पूछिए और ये दवा लीजिए। आप देख सकते हैं दवा का फ़ोटो। ठीक है, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक या सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू सो मच।